हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल वाले बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये बिल्कुल फ्री है और हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में मदद करें ताकि आपके लिए नई वीडियोस बना के लाते रहें। और इस बेल को बजा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिलती रहे। हेलो फ्रेंड्स। क्या आप भी बहुत सारे रिमोट कंट्रोल ऐप्स डाउनलोड करते हैं अपने मोबाइल में और वो वर्क नहीं करती है? आप अपने टीवी में ले आते हैं उसे या फिर सेट टॉप बॉक्स में और क्लिक करते हैं और वो वर्क नहीं करती है। तो वो इसलिए वर्क नहीं करती है क्योंकि वो सपोर्टेड मोबाइल में होती है या नहीं होती है, और बहुत सारे ऐप्स जो फेक ऐप्स होते हैं इसे डाउनलोड ना ही करें तो बेहतर। वो सिर्फ आपकी मोबाइल की रैम जीबी सब वो खा जाते हैं। तो आपको इसके लिए कुछ ऐसे मोबाइल्स लेने होंगे जो रिमोट कंट्रोल सही से वर्क करते हो। तो मैं ये Xiaomi Redmi 4 का जो हेडसेट है वो मैं दिखा रहा हूँ। इस मोबाइल का रिव्यू मैंने अनबॉक्सिंग पहले कर दिया, प्रीवियस वीडियो में आप देख सकते हैं, पिछले वाले वीडियो में आप देख लीजिएगा। तो मैं डिटेल्स से बताना चाह रहा हूँ कि ये जो एम आई रिमोट जो है क्या। तो एम आई रिमोट ये Xiaomi Redmi 4 में दिया हुआ है और सारे मोबाइल में दी हुई है। तो इस ऐप्स को पहले मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे फ्लिप टीवी, डिश टीवी, सेट टॉप बॉक्स, वीडियोकॉन सेट टॉप बॉक्स सब सारी चीज़ दिख गए। तो मैं ये इसलिए दिख रहा है, मैंने इसे ये ज्वाइंट कर लिया, इसमें ज्वाइंट हो गई है इसलिए इसमें दिखाई दे रही है। आपको भी पहले इसे यहाँ पे लाने के लिए आपको प्लस में क्लिक करना होता है। प्लस में आप जब जाएंगे तो आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगी एम आई टीवी बॉक्स, टीवी, सेट टॉप बॉक्स, एसी, देखिए फैन, बॉक्स, एवी रिसीवर, डीवीडी प्लेयर, प्रोजेक्टर, कैमरा, सब सारी चीज़ आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो मैं दिखाऊंगा आपको टीवी का, पहले दिखाता हूँ। टीवी देखिए बहुत सारे टीवी सब आ गए हैं, एलजी, वीडियोकॉन, पैनासोनिक, ये फिलिप्स, बहुत सारे टीवी है। ऐसे कोई भी टीवी टीवी जो है नई छुट्टी है, सारे कंपनीज के नाम दिए हुए हैं। कोई भी टीवी आप क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ नज़र आ जाएगी। बहुत सारे टीवी के बारे में दिया है, जैसे कि मैं सैमसंग में करके दिखाता हूँ। सैमसंग में किया तो देखिए ऑन ऑफ का आ गया, उसमें क्लिक कर सकते हैं आप। आपके पास अगर सोनी का हो तो सोनी का भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे इस टीवी यस ऑन है तो ऑन करना होगा पहले। ऑन करने के बाद ये चैनल आ गया, इसको क्लिक करना होगा आपको, यस या नो करना होगा। यस करेंगे आप तो नेक्स्ट ले जाएगा। और देखिए यहाँ पे सारे कुछ आ गया ऑप्शन, लिविंग रूम, बेडरूम, जिसमें भी आप यूज़ करते हैं इसे उसमें क्लिक कर लीजिएगा। तो डिफ़ॉल्ट में कर सकते हैं। इसमें पेड कर देंगे तो आप ले लीजिए, पेड लिखा हुआ है, पेड में आप क्लिक करते हैं तो ये पेड ले लेगी और आपकी टीवी जो है सोनी टीवी आ जाएगी। आपको वॉल्यूम डाउन बटन, अप बटन, सब सारी चीज़ें, मेमोरी बटन, सारे भी क्लिक कर सकते हैं आप। तो सोनी टीवी देखिए यहाँ पे सोनी टीवी जो आ गई है। तो और भी अगर आपको कोई और आपको लॉन्च करने सेट टॉप बॉक्सेस जैसे आपके पास रहते हैं तो आप उसे रिमोट कंट्रोल से बनाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे एयरटेल टीवी, DTH, डिश टीवी, रिलायंस बिग टीवी, सन टीवी, वीडियोकॉन, सारी चीज़ नज़र आ रहे हैं जैसे कि मैंने वीडियो ऑन कर रखा है। और देखिए बहुत सारे सेट टॉप बॉक्स बहुत सारे दिए हुए हैं, इसमें आप कुछ भी क्लिक कर सकते हैं। आपके पास मान लीजिए एयरटेल का हो तो आप एयरटेल में क्लिक करें, वो आ जाएगी। पावर पावर बटन में क्लिक करें, यस या नो, मतलब यस, यस करना होगा। यस करेंगे उसके बाद वो जो स्टडी रूम यूज़ करें, लिविंग रूम, ऑफिस, किसी में यूज़ करें, पेड करना होगा इसे, पेड कर लेंगे। बताएंगे पेड हो गया, ये आ गई। आप कुछ भी अप डाउन कुछ भी कर सकते हैं। एरो की सब दिए हुए हैं, फंक्शन की सब ओके दबा सकते हैं। म्यूट बटन भी दी हुई है, आप चैनल म्यूट कर सकते हैं। एक्स्ट्रा बटन जो आपके सेट टॉप बॉक्स में होती है, जैसे कि देखिए यहाँ येलो, ग्रीन, ब्लू जो भी होती है इंफॉर्मेशन सारे दी हुई है। उसके बाद नंबरिंग की तो मैंने दिखा दिया। 211 जो भी चैनल आपको लगानी है यहाँ से क्लिक करेंगे हो जाएगी। और मेन्यू में आप मेन्यू चूज़ कर सकते हैं, सेट बंद कर सकते हैं, ओपन ऑप्शन दिया जाता है। उसके बाद एग्जिस्ट होना होता है तो आप इससे एग्जिस्ट हो जाएंगे। ये एग्जिस्ट नहीं होगी, आपके टीवी में जो रिमोट वर्क कर रही है उसका एग्जिस्ट, कुछ आप फंक्शन चेक कर रहे हैं उसे एग्जिस्ट करने के लिए। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे एयरटेल का मैंने किया तो एयरटेल आ गया, सोनी आ गया, सब मैंने पहले ज्वाइन कर रखा था पहले से, ये सब आ गए। और कुछ आपको फैन सब भी है, फैन सब वगैरह सभी दिए हुए बहुत सारे फैंस हैं। अभी रिमोट कंट्रोल फैन सब आ गए हैं, देखिए पायनियर, पैनासोनिक, बहुत सारे मीडिया, बहुत सारे हैं सब फैन जिसके होगी वो यूज़ कर सकते हैं। एसी है, एसी तो बहुत सारे हैं, वोल्टास के हैं, पैनासोनिक का है, एलजी के है, फिर सैमसंग, डेंकी, शार्प, वीडियोकॉन, बहुत सारे लेआउट, बहुत सारे हैं यहाँ पे, बहुत सारे एसी के दिए हुए हैं। कुछ भी एसी आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं, बस आपको दबाना है यहाँ पे, कुछ चूज़ कर लेना, जैसे वोल्टास या कोई भी हो। वोल्टास में क्लिक किया तो वोल्टास में क्लिक करने के बाद ये यस या नो आ गया, आपको पता ही यस करना होगा। यस करने के बाद ऑन ऑफ कर सकते हैं आप एसी को। तो एलजी का, पैनासोनिक का, कुछ भी हो आप कुछ भी कर सकते हैं आप।
यस दबाने के बाद पावर में गया है, यस करना होगा आपको, यस किया, यहाँ आ गया लिविंग रूम से। पेड से भी करना होगा, पेड हो जाएगी। तो पेड आप दबाएंगे तो हो जाएगी, आ जाएगी वो। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे बॉक्स दिया है, कुछ भी बॉक्स अगर Xiaomi की हो या LTV कुछ भी चीज़ बॉक्स जो होते हैं इनमें आप इसे रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं। और ये भी रिसीवर है, ये भी रिसीवर जो कार सब में म्यूजिक सिस्टम होती है। देखिए दिया हुआ पैनियर, सोनी, यामाहा, सारी चीज़ दिए हुए हैं म्यूजिक सिस्टम। जैसे कि मेरा पैनियर का भी है, सोनी का भी है। मैं इसी से रिमोट कंट्रोल से यूज़ कर लेता हूँ कार के। और फिर बैक जाते हैं तो यहाँ पे आपको DVD प्लेयर नहीं आती आजकल, जल्दी दिखती नहीं है, कि जिसके पास हो वो कर सकते हैं। प्रोजेक्टर है, प्रोजेक्टर बहुत सारी HP की है, स्पेन, एसर, पैनासोनिक, बहुत सारी टाची, बहुत कुछ भी है। आप कुछ भी आप उसी तरह से पावर बटन दबा के इसी तरह कर सकते हैं सारा कुछ। कैमरा भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, बहुत सारे कैमरा आ गए हैं। कैनन के आए हुए हैं, या फिर कोडेक के, फुजी फिल्म, ईजो, हायर, निकॉन, सारे कुछ कैमरा सब वो भी कंट्रोल कर सकते हैं आप। तो बहुत अच्छी ऐप है ये, सारी चीज़ कंट्रोल करते हैं, बहुत अच्छी तरीके से ये काम करती है। आपको मैं दिखा दूंगा किस टाइप से काम करती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं दिखाता हूँ आपको अपने टीवी में कैसे वर्क करती है। मैं सेट टॉप बॉक्स पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये मैं वीडियोकॉन का सेट टॉप बॉक्स है, तो इसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले, और इसे टीवी पे ले चलता हूँ। अब आपको दिखाता हूँ। इसकी रिमोट देखिए यहाँ रखी हुई है, और मैं अब इसी से वर्क करूँगा। तो देखिए मैं ये सेट टॉप बॉक्स ऊपर में, और मैं इसे नेक्स्ट करता हूँ, तो देखिए नेक्स्ट हो जा रही है। और बैक करूँगा तो बैक भी हो जाएगी। और इसमें वॉल्यूम की है, वॉल्यूम की अप एंड डाउन कर सकते हैं आप। देखिए डाउन हो रही है, अप भी हो रही है। और नंबर कीस है, नंबर कीस आप दबा सकते हैं। मैंने 201 दबा दिया है, देखिए प्रेस करते ही स्टार्ट हो गई। तो इसमें दिया हुआ है सब कुछ। थैंक्स दोस्तों देखने के लिए।